सब्सक्राइब कीजिए टेकविजन चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी अपडेट्स जानने के लिए। तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। और फिर से आपके लिए एक नया वीडियो लेके आ चुका हूं। थोड़ी सी कैमरा की सेटिंग कर लेते हैं पहले तो। और ये वीडियो है इस चीज़ का, जो कि है एक वीआर बॉक्स आप लोगों के लिए। पहले तो देखिए, मुझे ऐसा बॉक्स मिला है। इस पर कुछ भी लिखा हुआ नहीं है ज़्यादा, सामने सिर्फ वीआर बॉक्स बना हुआ है। और यहाँ पर लिखा है एवरीथिंग इज़ पॉसिबल इफ़ यू चेंज अनदर आइस लुकिंग टू दिस वर्ल्ड। तो अच्छी चीज़ लिखी हुई है इस पर। और कुछ भी प्राइस वगैरह इस पर नहीं लिखा हुआ है बॉक्स पे। वो अगर आप लोग ऑर्डर करते हैं तो ऊपर जो पैकेट आता है उस पर ही मिलेगा आपको। तो इसको ऐसे खोलना है आपको और ये अलग से निकल जाएगा पूरा। मैं इसको साइड में रख देता हूँ। तो उसके बाद हम लोग इसको खोल लेते हैं। तो देखिए, ये ऐसे खुलेगा बॉक्स। और इस बॉक्स पे भी कहीं पर कोई ब्रांडिंग वगैरह कुछ नहीं है, जो मुझे अच्छा लगा, क्योंकि ये बॉक्स एकदम नॉर्मल प्लेन दिख रहा है। तो डायरेक्टली आपको अंदर एक वीआर बॉक्स मिलता है ऐसा पॉलीथिन में। तो इसको मैं अभी साइड में रख लेता हूँ और पेपर वर्क देख लेता हूँ। ये हमें एक पैकेट मिला है जो कि शायद वाइप से। मैं इसको खोल लेता हूँ। ये देखिए, आपको यहाँ पर 3 या 4 वाइप्स मिलते हैं साफ़ करने के लिए, जो कि वेट वाइप्स है। तो आप इससे लेंस जो है वीआर की उसको क्लीन कर सकते हैं। तो मेरे हिसाब से अच्छी चीज़ है। और इसको भी साइड में रखते हैं। उसके बाद पेपर वर्क देख लेते हैं अंदर का। और एक ड्राई वाइप मिलता है जो कि बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है, प्रीमियम क्लॉथ है क्लीनिंग करने के लिए। आप देख पा रहे होंगे इसकी क्वालिटी अच्छी है। तो इससे भी आप अपनी लेंस साफ़ कर सकते हैं। और उसके बाद हमको यहाँ पर एक चीज़ मिलती है जो कि डबल टेप के साथ है। और ये मतलब ये एक रबर के सेट हैं, फ़ोम के सेट। अगर आप लोगों को कहीं पर फट गया है फ़ोम इसका, तो आप उसके ऊपर चिपका सकते हैं इसको। ये देखिए, तो ये भी अच्छी क्वालिटी के। पीछे आपको डबल टेप मिलेगी यहाँ पर, आप इसे चिपका सकते हैं वीआर में। मैं आपको बाद में बता देता हूँ देख के कि ये क्या है। उसके बाद आपको एक मैनुअल मिलती है, प्रोडक्ट मैनुअल। इसमें ओपन डाउनलोडेड वीआर ऐप। देखिए, पहले आपको अपने फ़ोन पे जाना है और क्यूआर कोड ये दिया हुआ है यहाँ पर, इसको स्कैन करके वीआर का ऐप डाउनलोड करना है, उसको ओपन करना है और स्प्लिट स्क्रीन का मोड ऑन कर लेना है। बस आपको और कुछ नहीं करना है। और आपको अपना फ़ोन व्यूअर में फिट करके अंदर डाल देना है। तो आप कोई से भी वीडियो को वीआर के उसमें देख पाएंगे। और यहाँ पर वो चाइनीज़ में बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, स्विच वगैरह के बारे में देखे रखा है। तो इसको मैं अंदर रख देता हूँ वापस से। अपने दोनों वाइप्स भी अंदर रख देता हूँ और ये जो देखे रखा है इसको मैं भी बाहर ही रखता हूँ। तो दोनों चीज़ों को मैं साइड में कर देता हूँ। ये रहा हमारा वीआर बॉक्स। आज गाइस पीछे बहुत ही नॉइस है तो उसके लिए सॉरी। वीआर बॉक्स को एक पॉलीथिन में लपेट के अच्छे से दे के रखा हुआ है। और आप लोग जैसा कि देख सकते हैं, इसकी लेंस अभी से बहुत चमक रही है। लेंस के ऊपर भी कवर आया था तो वो मैंने कवर हटा दिया है, क्योंकि मैंने इसको पहले यूज़ करके देखा था कि ये अच्छा है कि नहीं। मैं इसको एक बार क्लीन कर देता हूँ। ये देखिए, ये क्लीन हो गए हैं। और ये आपको एक कुशन टाइप का मिलेगा, ताकि आपको जब आप इसको पहनते हैं तो कोई प्रॉब्लम ना आए। ये आपके नोज़ के लिए है। और 2 लेंस इसमें लगी हुई हैं जो कि एडजस्टेबल है। यहाँ से आप देखिए, इसको मैं अंदर दबाऊंगा तो ये लेंस अंदर बाहर खिसक रही है। और दोनों को अंदर और बाहर अपने आँखों के साइज़ के हिसाब से आप लोग सेट कर सकते हैं। और फिर फोकस के हिसाब से आप आगे और पीछे भी कर सकते हैं। ये देखिए, आपको दिख रहा होगा कि ये लेंस अंदर और बाहर हो रही है, ये देख सकते हैं आप। और
यहाँ पे आप लोग इसका साइज़ भी फिट कर सकते हैं। अगर आपको हेड में साइड से बहुत टाइट पड़ रहा है तो आप यहाँ से फिट कर सकते हैं, और ऊपर से अगर टाइट पड़ रहा है तो आप यहाँ से उसको फिट कर सकते हैं। फ्रंट इसका ऐसा है, यहाँ पर स्पीकर के लिए होल दे के रखे हैं अगर आपके फ़ोन का स्पीकर है तो, और अगर आपके फ़ोन का स्पीकर इधर है तो आप लोग इसको इधर से भी खोल सकते हैं। और यहाँ पर ये ट्रे है जो कि ऐसे खुलेगी। आप ये देखिए, वो जो आपको वो देखे रखे थे फ़ोम के पीसेस, वो यहाँ पर लगेंगे, एक यहाँ लगेगा और 2 आपके फ़ोन के साइज़ के हिसाब से यहाँ लगेंगे, ताकि आपके फ़ोन को कोई नुकसान ना हो। ये देखिए, आप ध्यान से देख सकते हैं, इसमें फोकस हो गया है मेरे हिसाब से कि यहाँ पर 3 पीसेस दे के रखे हैं और ये 3 पीसेस लगेंगे यहाँ पर। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये एकदम साइज़ में यहाँ पर फिट होगा। एक पीस यहाँ पर साइज़ में फिट होगा, जो कि स्ट्रेच करने के टाइम नहीं फ़ोन को प्रॉब्लम करेगा और फ़ोन का कलर नहीं रिमूव होगा। और एक यहाँ लगेगा और एक यहाँ लगेगा आपके फ़ोन के हिसाब से। तो इसको मैं साइड में रख देता हूँ, इसको मैं बाद में लगाऊंगा। ये फुल स्ट्रेच्ड है, ये फुल स्ट्रेच्ड है और ये स्ट्रेचेबल भी है अच्छे से, ज़्यादा प्रेशर नहीं लग रहा है, तो मेरे हिसाब से अच्छा है। बट आपकी उंगली में प्रॉब्लम आएगी। ये देखिए, ऐसे जब आप फ़ोन फिट कर लेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और ये सारे फ़ोन्स के लिए यूनिवर्सली फ़िट है। यहाँ से आप अपने फ़ोन को चार्ज भी दे सकते हैं, और अगर आपका ईयरफोन का प्लग इन दोनों में से कहीं पर आता है तो आप ईयरफोन भी लगा सकते हैं, और अगर नहीं आता है तो आप इस साइड से फ़ोन को उल्टा लगाइए और इस साइड से आप सब दे सकते हैं। तो ये था इसका छोटा सा रिव्यू गाइस। और फ्रेम भी ज़्यादा कोई अच्छी क्वालिटी की नहीं है, प्लास्टिक है, नॉर्मल सा, अच्छी क्वालिटी है, नॉर्मल क्वालिटी है। मैं ज़्यादा तारीफ़ नहीं करूँगा इसकी। हाँ, बट ये अच्छा लगा मुझे कि इन लोगों ने यहाँ पे फ़ोम जो दिया है वो अच्छी क्वालिटी का है। ये देखिए, तो इससे आप लोग अगर बहुत देर तक भी इसको लगा के रखते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको। और ये देखिए, ये थोड़ी सी यहाँ पर ऐसी एडजस्ट हो जाती है अपनी आँखों को टच करते ही, तो ये भी मुझे अच्छा लगा। वर्चुअल रियलिटी ग्लासेस, और ये यहाँ पर आप इसको साइड कर सकते हैं, ओपन कर सकते हैं, ये वाली चीज़। बस इतना ही था ये वीडियो में आपके लिए। तो गाइस, सब्सक्राइब कीजिए, अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा अगर आप लोग सब्सक्राइब करते हैं तो। और नीचे कमेंट करिए कि कैसा लगा आपको VR बॉक्स। और मैं इसकी आपको प्राइस नहीं बता सकता, क्योंकि मुझे ये ऐसे ही न्यू ईयर में फ्री में गिफ्ट मिल गया है किसी की तरफ से। और साथ ही साथ मैं इसकी लिंक भी नहीं दूंगा आपको डिस्क्रिप्शन में, क्योंकि इसको मैंने ऑनलाइन नहीं परचेज़ करा है। तो अगर आप लोगों के पास कोई डुप्लीकेट चीज़ आ जाती है तो आप लोग मुझे ब्लेम करना चालू कर देंगे। मैं नहीं चाहता हूँ कि आप लोगों को डुप्लीकेट चीज़ मिले। तो आप लोग अमेज़ोन वगैरह पे नॉर्मली सर्च करके भी इसको परचेज़ कर सकते हैं। ये मेरे हिसाब से 300 से 500 के बीच में आपको पड़ जाएगा, और सस्ता भी पड़ सकता है, पर फिर क्वालिटी में आपको डिफरेंस मिलेगा। तो बस इतना ही था इस पे वीडियो। थैंक यू गाइस। और 500 सब्सक्राइबर जल्दी से करो, Q&A सेशन अरेंज कर रहा हूँ उसके लिए मैं।